वेलकम गाइस टू अनदर गेम प्ले वीडियो। आज हम लोग खेलने जा रहे हैं नेचुरल डिजास्टर, मतलब सुनामी, पहाड़, पूड़, वही सब गिर जाएंगे अपने पे। ए खुल गई नहीं, अच्छा खिड़की है। यार सुनामी आ रही है तो इन लोगों ने बोला ऊपर जाना है, तो यहीं से चढ़ते हैं ऊपर। सबसे ऊपर मैं रहूँगा भाई, कम से कम बच जाऊँगा। और यस, ये हमने कर दिया है और जीत गए भाई, जीत गए। देख रहे उसको कहते हैं पुरानी। नेक्स्ट लेवल है सेफ्टी सेकेंड, सेफ्टी फर्स्ट होता है भाई। इनको थोड़ा सा इनको समझ नहीं आता। फायर, कीप डिस्टेंस फ्रॉम द फायर। ओह अच्छा, ये आग लगी है। अबे ये चिद्दू से डिजास्टर है भाई, आग से बचना पड़ रहा है। भागो भागो करेंगे वीडियो में। ये अच्छा लग रहा है यार। हाय हेलो हेलो भाई, कैसा हो यार? जो भी है वो ना, है बोल बोल रहा है ये भाई। ये क्या हो रहा भाई? क्या हो रहा वेट क्या हो रहा है? हम जीत गए। वाह भाई भाई,